कारे मादर चौथ घर में चटनी रोटी खा पैसा नहीं देगा कोट पैंट कहाँ दिलाई दी अपने बाप का गांड गिरवी रख दी का। हाँ और का और कोनो रास्ता थोड़ी ना है। देखो तू जहिमान माई घर में चटनी रोटी खा पैसा नहीं का सारे कोट पैंट चाहिए समझा लो नहीं तो आज इनके लाश गिर जाई। चुप बाप सारे कितनी देर से तुम्हारी गलती माफ करी थे अब लागे तुम्हारे पाप के गांड भर गवा है। नहीं भैया ये बाप नहीं मदर चोद है। सारे लड़का घस रहा हो नहीं तो खड़े लाड़ तेरे मुंह में ठूस दे। चुप सारे नहीं काहे आपसे मैं हमारे जातो अगर ऐसे झगड़ा करियो गांव घर में का इज्जत रही तो चलो रे अपन अपन काम करो। हाँ पुलगा अब बताओ कौन वाली बताओ जा रहे पिछली मारे नहीं यार अगली मारे नहीं यार पिछली मारे। चलो ठीक है भैया पिछली मार। चलो ठीक है रुको जरा सबर करो। बच्चा दे लाओ यार अभी ना 2 रुपया घलता कैली अरे घलता ना होते आए के ढाई सु करो। पहचाना मुझे भाग जाओ सारे तो जितना हीरोगिरी है तुरे गाड़ी में खोस दे। चलो भैया वो सब छोड़ो ही बताओ क्या भैया। देखो भैया ये बच्चा देने का घलता कह लो यहाँ घलता होता है इनके ढाई सौ। देखो भैया के संते पैसा हम गए थे लेकिन एक ढाई हम चल गए। हाँ ठीक है आप बताओ ये वाला मारो। अच्छा रुको जरा सबर करो। अरे सारे उतर दिया अरे 1 रुपया ना ले अरे सही बताई था ना ले चल मामा के हाँ चलो अभी मजा आएगा ना भिड़ो। रसगुल्ला के पेल करत बा सड़वैन के गाल भैया तारे ससुरारी। कैसे छटका हमरे मामा घर तो का लाड़ काटे जाता बहुत दोगला बात। नहीं भैया तुम्हारे मामा कान मारे जाए थे। तुम्हें मारो तुका मामा यहाँ ना जाज में रुका आप लगे थे। भैया गलती भैया हम तो दोस्त हो जाए जान तो जब नान भाग रहा है तो जब भाग्य जाओ जाता है तो हम तो हार गाड़ देते हैं तो हमार गाड़ दो। हाँ सही कहा तो भैया जब घिसनिया करा जाता है। हाँ भैया जान तो गए हो और चली मामा के वहाँ रसगुल्ला मिली खाई का। देख भाई अब हमसे मामा के घरे पहुँचे वाले हैं तो ऐसा कोनो काम ना करो जिसे तुम मार खाई जाओ। ठीक है लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? भाग जूते भाग। अरे सारे बीड़ी उड़ी तो नहीं पी लिया। हाँ पाई के रहे। चल सारे उठ साइकिल में धक्का लगवा।
अरे ये हाथ पिछवा से लगाओ। बैगन अबे साले मामा पाए लागी। खुश रहा बच्चा। अरे सारे तुहा मामा पैर छुले रे। भग सारे तोहर मामा हुए हम काहे पैर छुई रे। ले बेटा मामा पाए लागे। मामा रहा तो मत बोल। कहाँ अड़ जी रे। आप साइकिल पे खड़े हो जो साइकिल तो क्या तो खास के तो पहले पहले खड़े हो तो बताइए अभी की खास है। बताया जी तुम बताया। चलो 1 2 3 जरूर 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 हंसी का रहे थे। चल चल चलो 1 2 3 बंद कर दे रे बंद कर दे। बाबू मदर चोट। चलो 1 2 3 मोबाइल आवाज है तो यार हटो हटो। चलो 1 2 3 बताया वीडियो